बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आप सब कैसे हैं। आज मैं इफ्तार में बना रही हूँ पकोड़े। मैं दो तरह से पकोड़े बनाऊँगी, ब्रेड पकोड़ा और प्याज पकोड़ा। तो सबसे पहले हम उसके लिए हमें बेसन चाहिए। 1 कप बेसन हम पानी में अच्छी तरह फेंट के 20 मिनट के लिए रख देंगे। बेसन को हम पानी में घोल के 20 मिनट के लिए रख देंगे। पहले हम गाढ़ा पेस्ट बनाएंगे, जब हम पकोड़े बनाएंगे तो फिर थोड़ा सा पतला करेंगे। बीस मिनट के लिए रख दें, जब तक हम प्याज, हरा धनिया, तमाम अज्जा तैयार करते हैं पकोड़ों के लिए। अब हमें पकोड़ों के लिए जो चीज़ें चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। हरी मिर्चें, प्याज, हरा धनिया, पुदीना, ब्रेड स्लाइस 2 स्लाइस मैंने इनको कट किया है। आलू ये भी आप इस तरह बारीक कट करना। दही 1 चम्मच, हरा प्याज, सोडा, हल्दी, जीरा, गरम मसाला, कूटा धनिया साबुत, अजवाइन, नमक, लाल मिर्च और ये है अनारदाना, वो आप इसको कूट लें। तो अब हम मैदा बनाते हैं पकोड़ों का। सबसे पहले हम बनाएंगे ब्रेड पकोड़ा। उसके लिए हमें चाहिए बेसन, अभी हमने घोला। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। वो बेसन हमने फटा, आप इस हम डालेंगे दही, मसाले, सब मसाले आप इसमें अच्छी तरह मिक्स करें। हरा प्याज, हरी मिर्च, प्याज में हम कूट डालेंगे। हरा धनिया, पुदीना भी आप। सोडा 1 चुटकी। हम फ्राई करेंगे। मीडियम आंच पे हमने ऑयल गरम किया। अब हम ब्रेड स्लाइस डीप फ्राई करेंगे, कोटिंग करें बेसन के। बाकी पकोड़ों के आमेज़े में हम बाकी जो चीज़ें बची हैं, प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्च, ये सब हम इसमें शामिल कर देंगे।
हम फ्राई करेंगे पकौड़े। मीडियम आंच पे हमने पकौड़े फ्राई करना है, जले नहीं। हाँ, पकौड़े तैयार हो गए हैं, ये बहुत अच्छे फ्राई हुए हैं। अभी मीडियम आंच पे ही फ्राई करें तो बहुत अच्छे खस्ता और करारे बनेंगे। पकौड़े रेडी हैं। आप जब आप खाएं इफ्तारी में तो ऊपर से हल्का सा चाट मसाला डालना, बहुत मज़े के लगेंगे। इमली की चटनी और हरी चटनी के साथ खाएं। और आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी, आप मुझे कमेंट से ज़रूर बताइएगा। और मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं चाहती हूँ, अल्लाह हाफिज़। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest updates.